Hello students, today we will discuss about the concept of minimum stopping distance of a vehicle and shortcut for that. Detail mein kaise calculate karenge and directly within 5 seconds kaise reply karenge. Let us understand. First, what do you mean by stopping distance? Ye samajhte hain. स्टॉपिंग डिस्टेंस का मतलब क्या है, एक एग्जांपल से हम समझेंगे एंड देन डायरेक्ट आंसर कैसे दें, शॉर्टकट कैसे निकालें, पूरा डिटेल में हम सीखेंगे इस वीडियो में. देखें ज़रा, व्हाट इज स्टॉपिंग डिस्टेंस. फॉर एग्जांपल, लेट अ पार्टिकल और लेट अ कार मूविंग विद अ वेलोसिटी, लेट अ कार मूविंग विद अ वेलोसिटी वी नॉट ऑन अ स्ट्रेट लाइन. कार A is moving with a velocity v naught on a straight line and brakes are applied and the car comes to rest, means final velocity becomes zero at point B after covering a distance of s meter with a retardation of A and negative acceleration minus A. Initial velocity v naught. With the brakes, retardation is minus A produced. Then car comes to rest after covering a distance s meter. This is stopping distance. How will we calculate? By using third equation of motion apply कर दें. By using third equation of motion, what will we got? V square minus u square equals to 2as. Final velocity 0 minus initial velocity v naught square. 2 into acceleration is minus है, retardation है तो negative ही लेना पड़ेगा, ध्यान देंगे. Minus minus cancelled and stopping distance s becomes equals to v naught square by 2a. What is the stopping distance? S. This is known as stopping distance. क्वेश्चन है अब कैसे कैलकुलेट करेंगे, समझ में आया होगा व्हाट इज द स्टॉपिंग डिस्टेंस. नाउ द क्वेश्चन इज, इफ इनिशियल वेलोसिटी ऑफ द कार और द व्हीकल इज डबल कर दी हमने, इनिशियल वेलोसिटी इज डबल्ड, दैट इज initial velocity becomes doubled, becomes 2v naught कर दिए, what is the stopping distance now? अब stopping distance क्या होगी? Stopping distance अब क्या होगी ये हमें बताना, what is the stopping distance, but condition है, what is the stopping distance, s dash मान लेते हैं, but condition है, if same brakes are applied का मतलब same retardation है same acceleration है same brakes are applied. करें solve, we know the formula for stopping distance. Stopping distance का formula we know well, अभी हमने पढ़ा है. Stopping distance का formula is initial velocity का square, initial velocity double कर दी तो it becomes जो भी velocity है 2v naught का square divided by same brakes हैं तो same A. What it is? 4 into v naught square by 2a. What is v naught square by 2a? Initial stopping distance. So it becomes 4 into s. Means stopping distance will become 4 times. Stopping distance 4 times increase हो गई है. 4 times हो गई है. You know well. Now, if initial velocity is tripled. Initial velocity is tripled. Means 3 times कर दिया. 3v naught. What happens with stopping distance? 3 टाइम्स बढ़ा दिया है तो स्टॉपिंग डिस्टेंस कितनी हो जाएगी, सबने रिप्लाई करना है. होप कि समझ में आ गया होगा. डायरेक्ट आंसर कैसे दें,
स्टॉपिंग डिस्टेंस बिकम्स व्हाट? इनिशियल वेलोसिटी वी नॉट की जगह थ्री वी नॉट आएगा, थ्री स्क्वायर जा थ्री का स्क्वायर नाइन, सो इट बिकम्स 9s, यानी 9 टाइम्स इट विल बिकम. होप यू आर गेटिंग द पॉइंट. इफ इनिशियल वेलोसिटी यू बिकम्स 4 टाइम्स 4v नॉट, व्हाट हैपन्स विद स्टॉपिंग डिस्टेंस? इट बिकम्स 4 का स्क्वायर 16 टाइम्स इट बिकम्स, 16 टाइम्स हो जाएगी. नाउ जनरल केस, इफ इनिशियल वेलोसिटी बिकम्स n टाइम्स, n टाइम्स बढ़ा दें तो क्या होगा? अगेन वी गॉट दिस, स्टॉपिंग डिस्टेंस क्या हो जाएगा? सभी बच्चों ने रिप्लाई करना है, इट बिकम्स n स्क्वायर टाइम्स, n स्क्वायर टाइम्स इट विल इंक्रीज. एन एक जनरल कॉन्क्लूजन हमारे सामने आ गया है. होप सबको समझ में भी आया होगा कैसे है आपके सामने. कई बार क्वेश्चन यहाँ से आ जाता है. यहाँ पे परसेंटेज का कॉन्सेप्ट मैं सिखाना चाह रहा हूँ, परसेंटेज का कॉन्सेप्ट यहाँ पे मुझे सिखाना है, जो कि आगे भी बहुत जगह काम आएगा. क्वेश्चन है, देखें जरा. इफ इनिशियल वेलोसिटी को यू से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, इफ इनिशियल वेलोसिटी यू इंक्रीजेज बाय, इफ इनिशियल वेलोसिटी यू इंक्रीजेज बाय 1%, देन स्टॉपिंग डिस्टेंस के साथ क्या इफेक्ट पड़ेगा? स्टॉपिंग डिस्टेंस में क्या चेंज आएगा? स्टॉपिंग डिस्टेंस एस डैश, स्टॉपिंग डिस्टेंस को मैं एस डैश लिख रहा हूँ, एस डैश इंक्रीजेज बाय व्हाट? स्टॉपिंग डिस्टेंस इंक्रीजेज बाय कितना? ये 1% बढ़ा दिया तो कितना होगा? 2.01%. ट्रिक को कैच करना है, ध्यान देंगे, ट्रिक को पकड़ना है सबने. मैं भी बताऊंगा, बट रिक्वेस्ट है खुद कैच करें, खुद समझें. इफ इनिशियल वेलोसिटी इंक्रीजेज बाय 2%, स्टॉपिंग डिस्टेंस एस डैश इंक्रीज का मतलब एरो ऊपर लगा रहा हूं, इसका मतलब इंक्रीजेज बाय कितना? 1% के लिए 2.01, जिसे अप्रॉक्सीमेटली 2% भी कई बार ऑप्शन में डाल देते हैं, तो हमें ध्यान रखना है 2% है तो ये, और मोर करेक्ट तो 2.01%. इफ इनिशियल वेलोसिटी इंक्रीजेज बाय 2%, स्टॉपिंग डिस्टेंस इंक्रीजेज बाय 4.04%, अप्रॉक्सीमेटली 4% कह सकते हैं. इफ इनिशियल वेलोसिटी इंक्रीजेज बाय 3%, एक्सपेक्टेड है कि इसका आंसर सभी देंगे, एंड देखते हैं कौन सही, कौन कैच कर पाया कौन कैच नहीं कर पाया. शॉर्टकट है बट इसका एक्सप्लेनेशन भी मैं दूंगा. स्टॉपिंग डिस्टेंस इंक्रीजेज बाय, बहुत बढ़िया, बहुत सारे बच्चों ने सही आंसर दिया है. इसका आंसर इज 6.09%. कैसे आ रहा है वो ट्रिक हमें कैच करनी है. इफ इनिशियल वेलोसिटी इंक्रीजेज बाय 10%, व्हाट हैपन्स विद स्टॉपिंग डिस्टेंस? इंक्रीजेज बाय 21%. मैं डायरेक्ट आंसर लिख रहा हूँ, कैसे आया वो भी बताऊँगा, कहाँ कहाँ अप्लाई कर सकते हैं. यूनिवर्सल कॉन्सेप्ट है, बहुत जगह अप्लाई होगा, ध्यान से सीखते जाएंगे. जल्दी से रिप्लाई करें. इफ इनिशियल वेलोसिटी इंक्रीजेज बाय 20%, स्टॉपिंग डिस्टेंस इंक्रीजेज बाय, बहुत सारे बच्चों का आंसर काफ़ी क्लोज है, रिप्लाई फास्ट 44%. कैसे आ रहा है कैच करो. देखो ट्रिक के लिए जस्ट हमें आंसर देना होता है, उसका डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन हमें एग्जाम में टाइम नहीं मिलेगा. एग्जाम में तो हमें क्वेश्चन देखते 5 सेकंड में 10 सेकंड में रिप्लाई करना है, सो वहाँ हमें बहुत जल्दी रिप्लाई करना है. सो शॉर्टकट हमें पता होना चाहिए, डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन चाहिए, वो भी सीखेंगे. अभी मैं डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन भी इसका आपको प्रोवाइड कराऊंगा. इफ इनिशियल वेलोसिटी इंक्रीजेज बाय 30%, स्टॉपिंग डिस्टेंस इंक्रीजेज बाय, अब एक्सपेक्टेड है कि सभी बच्चे कैच कर गए होंगे, सबको समझ में आ गया होगा, 69%. इफ इनिशियल वेलोसिटी इंक्रीजेज बाय 50%, देन स्टॉपिंग डिस्टेंस इंक्रीजेज बाय कितना? बहुत सारे बच्चे सही आंसर दे रहे हैं, रिक्वेस्ट है सभी कैच करें. कैसे आ रहा है मैं वो भी बताऊंगा, कैसे आंसर आ रहा है मैं वो भी एक्सप्लेन करूंगा एक एग्जांपल से. देखें जरा, इफ इनिशियल वेलोसिटी इंक्रीजेज बाय 100%, कई बार सोचते हैं 100%, देन स्टॉपिंग डिस्टेंस इंक्रीजेज बाय कितना? अब देखते हैं कौन सी रिप्लाई करेगा, कौन इस बात को कैच कर पाया.
आंसर इज वेरी गुड, बहुत सारे बच्चों ने सही आंसर दिया है, 300%। कैसे आ रहा है आप? कुछ बच्चे अभी भी हो सकता है कैच नहीं कर पा रहे हैं, मैं बता देता हूँ शॉर्टकट कैसे याद रखना है। इफ़ इनिशियल वेलोसिटी इंक्रीजेज बाय 25%, एक एग्जाम्पल लेके चल रहा हूँ, कोई भी ले सकते हैं 25%, देन स्टॉपिंग डिस्टेंस इंक्रीजेज बाय, पहले इसका डबल कर देंगे, 25 का डबल 50 प्लस, इधर से ध्यान देंगे LHS से लेफ्ट हैंड साइड से एक डेसिमल लगा देंगे यहाँ पे, देन इट बिकम्स 2.5, इधर से डेसिमल लगाएंगे तो क्या बनेगा 2.5, इसका कर देंगे स्क्वायर। ध्यान देंगे पहले डबल किया और फिर इधर से एक डेसिमल लगा के स्क्वायर कर दिया और दोनों को क्या कर देंगे ऐड, तो आंसर विल बिकम 50 + 2.5 का स्क्वायर 6.25, सो आंसर विल बिकम 56.25%। मतलब पॉइंट जी तो होगा शॉर्टकट, जिसके लिए हम एक्सप्लेनेशन नहीं देते, जस्ट ये आंसर है जी, आंसर हम बता सकते हैं। फिर कहा कि लॉजिक क्या है, एक्सप्लेनेशन क्या है, सो लेट्स गो टू द एक्सप्लेनेशन। एक्सप्लेनेशन के लिए कोई भी केस हम ले सकते हैं, हमारी चॉइस है, कोई भी केस हम ले सकते हैं। एक एग्जांपल मैं लेके चल रहा हूँ कि 20% के लिए 44% कैसे आएगा, फॉर्मूला वही यूज़ करेंगे, आंसर आपके सामने होगा। बट ध्यान रखें कहाँ इस शॉर्टकट कहाँ वैलिड है, जहाँ स्क्वायर आ गया, जहाँ स्क्वायर आ गया वहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। लाइक कहाँ कहाँ अप्लाई कर सकते हैं, लाइक व्हाट इज़ द फॉर्मूला फॉर काइनेटिक एनर्जी, हाफ एम वी स्क्वायर सबको पता है, ऐसे बहुत सारे फॉर्मूले आगे हम 11th में 12th में पढ़ेंगे जहाँ स्क्वायर डिपेंडेंसी आएगी, हर जगह आंसर सेम रहेंगे। जैसे काइनेटिक एनर्जी हाफ एम वी स्क्वायर, इफ वेलोसिटी इज इंक्रीज्ड बाय 10% काइनेटिक एनर्जी इंक्रीजेज बाय 21%, इफ वेलोसिटी इज इंक्रीजेज बाय 20% देन काइनेटिक एनर्जी इंक्रीजेज बाय 44%, रिजल्ट सेम है, स्क्वायर डिपेंडेंसी जहाँ आ गई सेम रिजल्ट है, यूनिवर्सल कॉन्सेप्ट है, याद रहना चाहिए। आगे भी अलग अलग चैप्टर में जहाँ भी किसी भी फॉर्मूले में स्क्वायर डिपेंडेंसी आएगी, ये शॉर्टकट में रिपीट करूँगा, देखेंगे कि कौन कितना याद रखता है। अब ये तो हो गया कहाँ कहाँ अप्लाई करेंगे, शॉर्टकट क्या है, इसके लिए आंसर ये क्यों आ रहा है, उसका मैथमेटिकल प्रूफ भी मैं दे देता हूँ। ये फॉर्मूला यूज़ करेंगे, मैथमेटिकल प्रूफ भी मैं शेयर कर देता हूँ कैसे आया, देखें जरा व्हाट इज़ द एक्सप्लेनेशन। बट आई एम टेकिंग एग्जाम्पल, इफ इनिशियल वेलोसिटी वी नॉट इंक्रीजेज बाय, इफ इनिशियल वेलोसिटी वी नॉट इंक्रीजेज बाय 20%, देन स्टॉपिंग डिस्टेंस इंक्रीजेज बाय, स्टॉपिंग डिस्टेंस एस डैश इंक्रीजेज बाय व्हाट परसेंट, इंक्रीजेज बाय व्हाट परसेंट, ये हमें बताना है। सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कैलकुलेट क्या करना है, परसेंटेज इंक्रीज मींस, परसेंटेज इंक्रीज का मतलब परसेंटेज चेंज भी कह सकते हैं, परसेंटेज इंक्रीज इन स्टॉपिंग डिस्टेंस, हमेशा ध्यान रखेंगे परसेंटेज कभी भी आ जाए तो हमेशा चेंज बाय इनिशियल इनटू 100, हर जगह वैलिड है, चेंज बाय इनिशियल इनटू 100 मींस चेंज इन स्टॉपिंग डिस्टेंस कैसे आया, फाइनल माइनस इनिशियल, चेंज कैसे निकाल लेंगे, फाइनल एस डैश माइनस इनिशियल एस, चेंज बाय इनिशियल इनटू 100%, होप यू आर गेटिंग, कैसे निकाल लेंगे, हमेशा परसेंटेज कहीं भी आ गया चेंज बाय इनिशियल इनटू 100, चेंज कैसे निकाल लेंगे, फाइनल स्टॉपिंग डिस्टेंस माइनस इनिशियल स्टॉपिंग डिस्टेंस एस डैश माइनस एस डिवाइडेड बाय इनिशियल इज एस इनटू 100%। हमें ये कैलकुलेट करना है, इसको सॉल्व करना है, तो इसके लिए क्या चाहिए, एस डैश और एस की वैल्यू, इट कैन बी रिटन एज एस डैश बाय एस माइनस 1 × 100%, इसी को मैं यहीं सॉल्व करूंगा साइड में अलग से, यहाँ पे हम सॉल्व कर लेते हैं इनकी वैल्यू, व्हाट इज एस डैश, अभी हमने डिटेल में एक्सप्लेन किया था वी नॉट स्क्वायर बाय 2a कैसे आया था, प्रूफ अभी किया है हमने इसी वीडियो में, व्हाट इज द फाइनल स्टॉपिंग डिस्टेंस, इफ इनिशियल वेलोसिटी वी इंक्रीजेस बाय 20%, 20% बढ़ गई तो कितनी हो गई, जो पहले थी वो तो रहेगी ना वी नॉट, प्लस कितना बढ़ गई 20% किसका, इनिशियल का,
पहले वी नोट थी, इसका 20% बढ़ गया, मतलब पहले जो है वो प्लस 20% ऑफ वी नोट बढ़ गया, मतलब इसमें ऐड कर दिया हमने वी नोट प्लस 20% को कैसे हटाओगे, डिवाइडेड बाय 100 ऑफ मतलब मल्टीप्लाई वी नोट 25 जा, व्हाट इज द आंसर 6 वी नोट बाय 5। इतना कैलकुलेशन हमारे फास्ट होने ही चाहिए, इतना हमें अटेंटिव बनना ही पड़ेगा। वी नोट प्लस वी नोट बाय 5 6 वी नोट बाय 5। व्हाट इज द फाइनल स्टॉपिंग डिस्टेंस एस डैश, वी नोट की जगह क्या आएगा फाइनल वेलोसिटी जो बाद में है, दैट इज वी स्क्वायर बाय सेम ब्रेक्स मीन्स 2a, वी की वैल्यू 6 वी नोट बाय 5 का स्क्वायर डिवाइडेड बाय 2a। इट कैन बी रिटन एज एस डैश कैन बी रिटन एज 36 वी नॉट स्क्वायर बाय 25 इंटू 2a। होप यू आर गेटिंग इट। व्हाट इज वी नॉट स्क्वायर बाय 2a, इनिशियल स्टॉपिंग डिस्टेंस 36 डिवाइडेड बाय 25 इंटू एस। व्हाट इज एस डैश डिवाइडेड बाय एस, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो एस नीचे आ जाएगा। व्हाट इज द वैल्यू ऑफ एस डैश बाय एस, 36 बाय 25। एक्सप्लेनेशन आपके सामने है कैसे आया, इनिशियल वी चेंज किया, देन फाइनल में फाइनल वेलोसिटी वी की वैल्यू 6 वी नोट बाय 5 सॉल्व किया ये आ गया। एस डैश बाय एस की वैल्यू 36 बाय 25 माइनस एस डैश बाय एस की वैल्यू पुट की माइनस 1 वोल मल्टीप्लाइड बाय 100%। होप एलसीएम सबको पता होगा, इट बिकम्स 36 माइनस 25 बाय 25 इंटू 100%। 36 माइनस 25 इज obviously we know well it is 11 divided by 25 into 100%, 25 4 ja 11 4 ja 44% is the answer। डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन भी आपके सामने है, कोई ये कहे आया कैसे आंसर, तो प्रूफ हमारे सामने है, बट एग्जाम में क्वेश्चन आया, एमसीक्यू आया, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आया जिसमें चार ऑप्शंस हैं, वहाँ हमें कोई एक्सप्लेनेशन के लिए नहीं कहेगा कि हमें इसका एक्सप्लेनेशन दो, वहाँ पे तो हमें डायरेक्ट आंसर देना है। होप यू विल गॉट दैट, होप यू विल अंडरस्टैंड दैट वन। सो हमें ध्यान रखना है स्टॉपिंग डिस्टेंस, एक टॉपिक मैंने लिया, स्टॉपिंग डिस्टेंस भी क्लियर हो गया, एंड एक परसेंटेज का कॉन्सेप्ट भी हमें समझ में आ गया, जो कहीं भी स्क्वायर डिपेंडेंसी आ गई, स्क्वायर किसी भी फॉर्मूले में स्क्वायर आ गया, तो हम ये फॉर्मूला वहाँ उस हर फॉर्मूले में अप्लाई कर सकते हैं, और भी बहुत सारे फॉर्मूले आगे आएंगे। आज इतना ही पढ़ते हैं, होप यू विल गॉट इट, इसे देखें बार बार समझें पढ़ें, इम्पोर्टेंट टॉपिक है, 11th में भी पूरे साल और 12th में भी हर चैप्टर में कहीं ना कहीं ये कॉन्सेप्ट, ये शॉर्टकट हमें काम आएगा, मैं भी बार बार इसको रिपीट कराता रहूँगा जहाँ भी स्क्वायर डिपेंडेंसी आएगी। सो दिस इज द शॉर्टकट फॉर मिनिमम स्टॉपिंग डिस्टेंस। थैंक यू, टेक केयर।